तो अभी जो आप दर्शन कर रहे हैं वो है श्री बटुक भैरव मंदिर जी के दर्शन। कहते हैं जागेश्वर मंदिर में जब आप दर्शन करें तो सबसे जो है लास्ट में इनके दर्शन किए जाते हैं। तो प्रणाम पलक दगड़ियों, कैसे हैं आप लोग। तो मैंने आपको जागेश्वर मंदिर के हर एक जो है शिवलिंग के दर्शन कराए और मैं समझती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आए होंगे। इन वीडियो को ढेर सारा प्यार दीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। और आगे भी मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहूँगी। तब तक के लिए राधे राधे।